सिंध डूब रहा था, या ये कहें डूब चुका था। लेकिन हमवेल काज़म बुलंद था अपने पाकिस्तानियों की मदद के लिए, और हम निकल गए अपने मिशन पर। हमवेल ने अपने डॉक्टर्स को लोगों से मोबाइल के जरिए जोड़ दिया। सैटेलाइट कनेक्टिविटी के इस्तेमाल के जरिए हमने पेशेंट्स को इलाज फराहम किया। लोग परेशान तो थे, लेकिन एक उम्मीद थी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। शुक्रिया हमारे फील्ड स्टाफ, डॉक्टर्स और वॉलंटियर्स का, जिन्होंने मुश्किल वक्त में आगे बढ़कर साथ दिया। मेरा नाम वाजिद अली है और मेरे गांव का नाम विलेज गुलबर्डो है। और यहाँ सैलाब की वजह से और ज़्यादा पानी होने की बारिश होने की वजह से ज़्यादा पानी जमा हो गया। पानी घरों में जो जमा हो गया था, इसलिए रास्ते सारे बंद हो गए थे। हमें बाहर अंदर आने जाने में जो दुश्वारी का सामना करना पड़ा था। और यहाँ पे पानी में अंदर बाहर आने जाने से जो हमारे गांव में जो ज़्यादा एलर्जी की बीमारी हो गई थी, और हमारे ये रास्ते नहीं थे जो हम बाहर जा सकें, शहर जा सकें, अपना इलाज करवा सकें। तो मुझे भी पानी में गुजरने से मुझे भी जो है वो एलर्जी हो गई थी। और आज मुझे पता चला कि हमारे गांव में हमवेल की टीम आई हुई है। वो जब मुझे पता चला तो मैं भी वहाँ पे आया। मैंने देखा कि वो बहुत अच्छे से चेकअप कर रहे थे। मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू ऑनलाइन डॉक्टर से हमारा रब्ता करवा रहे थे, और डॉक्टर बहुत अच्छे से हमारा चेकअप कर रहा था। और मैं भी आया हूँ, मैं चेकअप करवाऊँगा, और सेहत सबके लिए। हमारा अज़्म कि ये सफर जारी रहेगा। हमवेल, पाकिस्तान का डॉक्टर।